Good morning. Today I am going to take the development of the JIT. All of you must have attended my previous lecture in which I have given you the brief idea of the development of the JIT, foregut, midgut and hindgut. Today and then on Thursday, day after tomorrow, I will take the successive lectures so that we can complete the development of JIT in one shot. Okay? So before we start the development of JIT, I would like to show you a video. That is a very good video, and I will just summarize. I will show you that video again after the end of my lecture. Okay? So first you see the video and then we will take the different points one by one. In this diagram, you can see the different structures which has already formed. Okay? This one is the outermost, that is trophoblast. These are the chorionic villi. This is the connecting stalk. Dorsal side, dorsal aspect of embryo is the amniotic cavity. Ventral aspect of the embryo, umbilical vesicle or yolk sac. The short note can come as a umbilical vesicle also. Okay? This diagram I have drawn so many times in the lectures of embryology. So, this is amniotic cavity, umbilical vesicle. This is head end of the embryo. This is the tail end of the embryo. How we decide the head and tail end? That is crocodile plate and primitive streak. So, cephalic end, it is having oropharyngeal membrane. Crocodile plate, where there is direct contact of ectoderm and endoderm. There is no mesoderm in between. यहाँ पर कोई बीच में mesoderm नहीं होता, हमने पढ़ा हुआ है. So this is the oropharyngeal membrane. This one is the cloacal membrane towards the tail end of the embryo or caudal end of the embryo. Here again there is no mesoderm. So two structure, oropharyngeal membrane and cloacal membrane. Here there is direct contact of the ectoderm with the endoderm. ये जो आपको ऊपर दिख रहा है ना ब्लू लाइन, ये ectoderm है और ये येलो endoderm. Okay? So here there is no structure in between. There is direct blue and green. So cloacal membrane. Here again the same case, oropharyngeal membrane. So these two membranes are basically the two ends of the gut. Gut ke do end hai ye. Cephalic end pe oropharyngeal membrane se cover hai, close hai, and caudal end pe cloacal membrane. Okay? So cloacal membrane and oropharyngeal membrane. As long as these membranes are here, the gut is a closed tube. Gut kaisa hai? Closed hai. When this oropharyngeal membrane breaks, kab break hota hai? Fourth week of development. So this oropharyngeal membrane, it breaks at fourth week of intrauterine life. So fetus starts swallowing the amniotic fluid, amniotic fluid. This is the cloacal membrane. तो यहां से उसने amniotic fluid पीना चालू किया. This is the cloacal membrane and it ruptures
एट द एंड ऑफ द सिक्स वीक ऑफ द इंट्रा यूटराइन लाइफ. ओके, सो इनिशियली द गट इज अ क्लोज्ड ट्यूब. एट द एंड ऑफ द फोर्थ वीक दिस ओरोफेरिंजियल मेम्ब्रेन रप्चर्स. व्हेन इट रप्चर्स द फीटस स्टार्ट्स स्वेलोइंग द एमनियोटिक फ्लूइड. सो एमनियोटिक फ्लूइड विल बी स्वेलोड फ्रॉम द फ्यूचर माउथ, ट्रेवल्स द होल फोर गट, एंड देन एट द एंड ऑफ द सिक्स वीक दिस क्लोइकल मेम्ब्रेन रप्चर्स. ओके, तो टाइमिंग ऑफ रप्चर ऑफ ओरोफेरिंजियल मेम्ब्रेन इज फोर्थ वीक एंड टाइमिंग ऑफ रप्चर ऑफ द क्लोइकल इज सिक्स वीक. सपोज दिस क्लोइकल मेम्ब्रेन डजंट रप्चर, देन इट विल लीड टू इम्परफोरेट एनस. फीकल मैटर बाहर नहीं आएगा अगर क्लोइकल मेम्ब्रेन आपकी रप्चर नहीं हुई है तो. ओके, रेस्ट ऑफ द थिंग्स यू नो, दिस इज ट्रोफोब्लास्ट कैविटी एंड दिस इज द एलेंटॉइज. व्हाट इज एलेंटॉइज? एलेंटॉइज इज अ डायवर्टिकुलम फ्रॉम दिस योक सैक इनटू द टेल एंड ऑफ द डेवलपिंग एम्ब्रियो. तो एलेंटॉइज जो है अम्बिलिकल वेसिकल का ही एक डायवर्टिकुलम है जो इस कनेक्टिंग स्टॉक में प्रोट्रूड हुआ है. नाउ वी विल अगेन गो फॉर द वीडियो. यू कैन सी हाउ द फोल्डिंग अकर्स. दिस इज द लेटरल एंट्रोपोस्टीरियर फोल्डिंग. सो द फोल्डिंग हैज अकर. सो द एमनियोट दिस योक सैक इज ग्रेजुअली एब्सॉर्ब्ड. ओके, so this is foregut, this is midgut, this is hindgut, this is the vitelo-intestinal duct. Okay, so you can see foregut, midgut and hindgut. This is the coronal section. In the coronal section you can see mesoderm, notochord, yolk sac, amniotic cavity. Okay, this is the paraxial mesoderm, notochord, neural tube, paraxial mesoderm. This is your vitelo-intestinal duct, umbilical vesicle. Okay, ye lateral folding aa gaya embryo ka. Okay, now in this diagram you can see this is a mesentery through which this part of the gut is hanging. Okay, so this is the dorsal mesentery. Yahan aage ventral mesentery hogi. Theek hai, so you can see this is the gut, this is the dorsal mesentery, this is the developing neural tube and gradually it is going to be covered by the somite vertebra. This is the notochord. Okay, again we go ahead. Now the development of the foregut. Again in this you can see this is the sagittal section. All of you know the sagittal section. This is the developing head, this is the pericardial region, developing heart. Okay, and this whole yellow structure, yellow jo pura aapko dikh raha hai, this whole yellow is the gut. Thik? So this is the part of the midgut through which the duct is communicating with the yolk sac. Just anterior to this is the foregut, just posterior to this is the hindgut. So you can see in the foregut what are the derivatives: pharynx, esophagus, stomach, liver bud and duodenum, part of the duodenum. Okay, and from the esophagus a diverticula arises ventrally, ventral side. Dekho ye embryo ka ventral aspect hai.
एंड दिस इज द डॉर्सल एस्पेक्ट ऑफ द एम्ब्रियो. तो लंग बट कहां से निकला है? वेंट्रल एस्पेक्ट्स ऑफ द इसोफेगस. देयरफॉर देयर इज अ वेरी क्लोज कम्युनिकेशन रिलेशन बिटवीन द डेवलपिंग जीआईटी एंड द डेवलपिंग रेस्पिरेटरी सिस्टम. इफ दीज टू स्ट्रक्चर्स डू नॉट सेपरेट फ्रॉम ईच अदर, इट विल लीड टू कम्युनिकेशन बिटवीन जीआईटी एंड रेस्पिरेटरी. बच्चा खाना खाएगा तो वो खाना यहां से लंग में जा सकता है. ओके, सो फर्स्ट सिम्टम विल बी डिस्निया और डिस्फेजिया. द चाइल्ड इज नॉट एबल टू सक, एंड इवन इफ सक द फूड विल गो इन टू द डेवलपिंग द लंग्स ट्रेकिया. सो चोकिंग डिस्निया, उसको सांस लेने में दिक्कत आएगी. द चाइल्ड बिकम्स ब्लूइश ड्यूरिंग स्वेलोइंग द मिल्क. मदर फीड ले रहा है तो उसका दूध जो है यहां चला गया, तो यहां उसके कारण सांस लेने में दिक्कत होगी. डिस्निया एंड ब्लूइश डिस्कलरेशन ऑफ द न्यू बॉर्न बेबी. ओके, सो दिस इज द ट्रेकियो इसोफेजियल फिस्चुला. ट्रेकिया और इसोफेगस के बीच में एक फिस्चुला है. नॉर्मली वॉट हैपन्स, दिस स्ट्रक्चर इज टोटली सेपरेटेड फ्रॉम दिस. रेस्पिरेटरी अलग हो जाता है और ये अलग हो जाता है. सो सपोज इफ इट डजंट हैपन देन दिस प्रॉब्लम अराइजेस. सो ट्रेकियो इसोफेजियल फिस्चुला, व्हाट इज द एनाटॉमिकल बेसिस? द ट्रेकिया डायवर्टिकुलम अराइजेस फ्रॉम द वेंट्रल एस्पेक्ट ऑफ द डेवलपिंग इसोफेगस. ओके, डेवलपिंग इसोफेगस के वेंट्रल एस्पेक्ट से निकलता है. सिमिलरली लिवर बट, लिवर बट कहां है? फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे है, और यहीं पे नेक्स्ट आगे देखोगे आप कि पैनक्रियाटिक बड भी आती है. अब ये इतना पोर्शन दिखाने वाले हैं स्टमक. ओके, सो यू कैन सी द डॉर्सल एओर्टा, डॉर्सल मेसोगैस्ट्रियम, स्टमक. एंड ये रोटेशन ऑफ स्टमक का है, तो राइट वेगस एंड लेफ्ट वेगस. देन द स्टमक रोटेट्स, सो राइट बिकम्स पोस्टीरियर, लेफ्ट बिकम्स एंटीरियर. ओके, और ये लिवर डेवलप हो गया इसके अंदर, ठीक है ना, सेप्टम ट्रांसवर्सम में. ठीक, सो दिस इज द स्टमक. सो राइट वेगस एंड लेफ्ट वेगस, राइट बिकम्स पोस्टीरियर, दिस इज द स्टमक, दिस इज द लेफ्ट वेगस. अगेन इन दिस यू कैन सी द हाउ द स्टमक इज फॉर्म्ड एंड हाउ इट इज अफेक्टेड बाय रोटेशन ऑफ द गट. दिस पार्ट ऑफ द स्टमक इज ग्रोइंग मोर, सो इट इज फॉर्मिंग द ग्रेटर कर्वेचर. दिस पार्ट इज ग्रोइंग लेस, सो इट इज फॉर्मिंग द लेसर कर्वेचर. दिस इज द फुल फ्लैश स्टमक, यू कैन सी दिस इज द फुल फ्लैश स्टमक. Here you can see, this is the stomach, this is the spleen. So spleen is developing where? In the dorsal mesogastrium. Stomach ke piche hai na? Dorsal mesogastrium. This is stomach. Stomach pyloric and continuous duodenum. Okay? And this part is known as the greater omentum. Theek hai? From stomach to the liver is a part of the ventral mesogastrium. Ventral mesogastrium. Stomach ke aage ventral, stomach ke piche dorsal. To stomach ke aage jo ventral mesogastrium hai, wo yahan lesser curvature se ek omentum banata hai. That is known as lesser omentum. Lesser omentum. Okay? Aur jo dorsal mesogastrium hai, उसमें क्या डेवलप हुआ है? स्प्लीन. सो बिटवीन द स्टमक एंड स्प्लीन, दिस इज द पार्ट ऑफ द डॉर्सल मेसोगैस्ट्रियम विच इन द एडल्ट आइडेंटिफाइड एज गैस्ट्रो स्प्लीनिक लिगामेंट. स्टमक से है ना स्प्लीन तक, सो गैस्ट्रो स्प्लीनिक किसका डेरिवेटिव हुआ? डॉर्सल मेसोगैस्ट्रियम का. अगेन अ पार्ट ऑफ दिस extending from stomach to the kidney.
So that is known as leno-renal ligament. Okay. So these two are the derivatives of the dorsal mesogastrium. Dorsal mesogastrium. So what are the derivatives of dorsal mesogastrium? एक होगा स्टमक से स्प्लीन, दूसरा स्प्लीन से किडनी. स्टमक से स्प्लीन इज गैस्ट्रो स्प्लीनिक, स्प्लीन से किडनी इज लीनो रीनल. वेंट्रल मीजोगेस्ट्रियम के डेरिवेटिव में क्या देखा अपन ने अभी, यहां पे लेसर ओमेंटम, लेसर ओमेंटम. आगे हम देखेंगे लिवर के आगे वो फेल्सिफॉर्म लिगामेंट भी बनाने वाला है, फेल्सिफॉर्म लिगामेंट. ओके, you can see the development of the liver part. Okay, this is septum transversum, liver. यहां ventral pancreatic bud आई, ये dorsal pancreatic bud आई. अब ये bud rotate करेगी, देखो next उसमें ये gall bladder है, अब यहीं पे ventral pancreatic bud आएगी. This is pancreas. Okay, can you see liver, gall bladder, वेंट्रल पैनक्रेटिक बर्ड, डॉर्सल पैनक्रेटिक बर्ड एंड स्टमक. ओके, कैन यू सी, दिस इज द स्टमक, जंक्शन ऑफ फोर गट एंड मिड गट. वहां पे दो बर्ड अराइज होते हैं, एक वेंट्रल एस्पेक्ट पे, ये वेंट्रल एस्पेक्ट है और ये डॉर्सल एस्पेक्ट है. वेंट्रल एस्पेक्ट पे जो बर्ड होती है, एक तो होती है लिवर के लिए, गॉल ब्लैडर वाली उसमें से ही निकलती है, एक उसके डिस्टल वेंट्रल पैनक्रियाटिक बर्ड. ठीक है, सो दीज टू बर्ड्स ऑन द वेंट्रल एस्पेक्ट ऑफ जंक्शन ऑफ फोर गट एंड मिड गट. अब इसका डॉर्सल एस्पेक्ट, सो डॉर्सल एस्पेक्ट पे देर इज ओनली वन बर्ड विच इज नोन एज डॉर्सल पैनक्रियाटिक बर्ड, डॉर्सल पैनक्रियाटिक बर्ड. अब जब वीडियो चालू होगा तो ये वेंट्रल पैनक्रियाटिक बर्ड ऐसे घूम के पीछे से जाएगी और इस जगह पर आ जाएगी. ओके, सो पैनक्रियास विल बी फॉर्म बाय डॉर्सल एज वेल एज वेंट्रल. ठीक है, डॉर्सल बर्ड क्या क्या बनाती है, टेल, बॉडी एंड हेड का अपर पार्ट, और वेंट्रल जो है लोअर पार्ट ऑफ द हेड एंड अनसिनेट प्रोसेस ऑफ द लिवर. वो ग्रॉस में आप पढ़ चुके हो. These arrows are showing the rotation. देखो ये पीछे से गई और इधर आ गई. Can you see ventral? So now it is fused dorsal and ventral pancreatic buds. Okay, dorsal and ventral pancreatic buds. वापस अब वो pancreas का वहां आप देख सकते हो. Liver, gallbladder, ventral pancreatic, dorsal pancreatic, four gut. Part of the duodenum, bile duct, dorsal pancreatic, ventral pancreatic. Okay, this is the axis. Okay, so ventral pancreatic part and this is dorsal. It rotates like this. जो arrow वहां दिख रहा है तो rotation हो रहा है. ये rotate होके कहां, इसके नीचे आ गई है. So in this you can see tail, body और हेड का अपर पार्ट. लोअर पार्ट किससे बना है, वेंट्रल पैनक्रियाटिक बर्ड. एंड दिस डायग्राम इज फॉर द डक्ट ऑफ द पैनक्रियास. डक्ट ऑफ पैनक्रियास कहां से आता है, डक्ट ऑफ पैनक्रियास में दो डक्ट लगती हैं, एक डॉर्सल की डक्ट है और एक वेंट्रल की डक्ट है. सो मेन डक्ट ऑफ द पैनक्रियास इज फॉर्म्ड बाय मेन डक्ट ऑफ द पैनक्रियास, डॉर्सल बर्ड की मेन डक्ट है, और डॉर्सल और वेंट्रल के बीच जो कम्युनिकेशन है उससे, और वेंट्रल पैनक्रियाटिक बट की डक्ट से. ओके, सो मेन डक्ट ऑफ द पैनक्रियाज इज फॉर्म्ड बाय यूनियन ऑफ डक्ट ऑफ द डॉर्सल पैनक्रियाटिक बट, यहां पे जो है डक्ट ऑफ डॉर्सल पैनक्रियाटिक बट, देन कम्युनिकेशन बिटवीन डक्ट ऑफ डॉर्सल बर्ड एंड वेंट्रल बर्ड, एंड देन duct of the ventral pancreatic bud. So it is going to form the main
pancreatic duct. Whatever portion of the duct of the dorsal bud proximal to the communication is going to form accessory pancreatic duct. Development of pancreas is very important and it is so many times asked in the exams. Puchte hain ye, okay? So duct kahan se develop hoti hai? That is very important. Now, this is the section. Same thing, dorsal and gut, pancreas. अब rotation of gut दिख रहा है इसमें, rotation of gut. The gut is gradually returned, re-peritoneal position. Re-peritoneal कैसा होगा pancreas का. Now the development of the midgut. This part is the midgut, okay? इतना, ये अभी दिखाते हैं. Just see it. Stomach, liver, gallbladder. This is midgut loop. It has got two portions. This midgut loop, it has got two portion. दो portion है इसके. देखिए, yellow वाला जो है, yellow. This one. This is the axis of the midgut loop. ठीक है? ये किससे बनी है? Superior mesenteric artery. Superior mesenteric artery कहां से निकली है? इस dorsal aorta से. कौन से लेवल पर है? T1. L1. L1. Okay? This is dorsal aorta. It gives a branch for the foregut, that is celiac trunk, T12. L1 के लेवल पर superior mesenteric artery. This superior mesenteric artery forms the axis of the midgut loop. मैंने जहां डंडी रखी है इसके ऊपर जो येलो पोर्शन है उसको बोलते हैं प्री आर्टेरियल सेगमेंट. उसके पहले है ना, तो प्री आर्टेरियल. इसके नीचे जो व्हाइट है दैट इज पोस्ट आर्टेरियल. एंड दिस इज द विट्लो इंटेस्टाइनल डक्ट और यहां योग सैक. ठीक. सो रोटेशन अकर्स इनिशियली. मिडगट लूप इज लाइंग आउटसाइड द एब्डोमिनल कैविटी ऑफ द एम्ब्रियो. शुरू में मिडगट कहां है? बाहर है एम्ब्रियो के. क्यों? बिकॉज सो मेनी स्ट्रक्चर्स आर डेवलपिंग इन द एम्ब्रियो. लिवर बन रहा है, किडनीज बन रहे हैं, सो देयर इज नॉट एनफ स्पेस इन द एम्ब्रियो. ग्रेजुअली द स्ट्रक्चर्स ऑक्यूपाई देयर परमानेंट पोजिशन एंड ग्रेजुअली दिस लूप इज रिटर्न. वापस होता है. ओके. सो दिस इज नोन एज फिजियोलॉजिकल हर्निया. ओके. एनीथिंग विच इज कमिंग आउट फ्रॉम अ एपर्चर दैट इज नोन एज द हर्निया. ओके. एंड दिस इज गिवन बाय द गॉड. सो दिस इज द फिजियोलॉजिकल हर्निया. वॉट इज फिजियोलॉजिकल हर्निया? फिजियोलॉजिकल हर्निया इज प्रोट्रूजन ऑफ द मिड गट लूप थ्रू द अम्बिलिकल रिंग इनटू द योग सैक. ओके. ये फिजियोलॉजिकल हर्निया है. ये फिजियोलॉजिकल हर्निया क्या होगा? ग्रेजुअली वापस अंदर चला जाएगा. हमारे पेट में बाहर नहीं निकला ना, इंटेस्टाइन अंदर है ना. सो ग्रेजुअली इट इज रिटर्न्ड. ओके. सो व्हाट फॉर्म्स द एक्सिस ऑफ द रोटेशन? एक्सिस किससे बना है? सुपीरियर मेसेंट्रिक से. प्री आर्टेरियल एंड पोस्ट आर्टेरियल दो सेगमेंट है. प्री आर्टेरियल से मैंने आपको पहले बताया था व्हाट आर द डेरिवेटिव्स ऑफ द प्री आर्टेरियल सेगमेंट ऑफ द मिडगट लूप. मिडगट लूप से क्या क्या बनता है? ड्यूडिनम लोअर 2.5, दैट मीन्स बिलो द ओपनिंग ऑफ द मेजर पेनक्रियाटिक मेजर बाइल डक्ट. ओके. बाइल डक्ट के नीचे जो ड्यूडिनम का पोर्शन है. सो इट इज गोइंग टू फॉर्म द फॉर्म विल बी फॉर्म बाय द प्री आर्टेरियल सेगमेंट. तो ड्यूडिनम का लोअर 2.5 बनाएगा. ड्यूजिनम एंड इलियम, this much part is formed by this yellow. Okay. So pre arterial and post arterial se kya kya banega? Cecum, vermiform appendix, ascending colon and right two third of the transverse colon. This I have already
taught you in the first lecture of the development of the gut. ठीक है ना. तो प्री आर्टेरियल सेगमेंट से बेसिकली स्मॉल इंटेस्टाइन बन रहा है और पोस्ट आर्टेरियल से लार्ज इंटेस्टाइन का थोड़ा सा पार्ट बन रहा है, राइट टू थर्ड ऑफ टीसी तक. सो इसको हमने ऐसे काटा. सो यू कैन सी दिस इज द प्री आर्टेरियल सेगमेंट, दिस इज द एक्सिस सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी एंड दिस इज द पोस्ट आर्टेरियल सेगमेंट. ओके, अब इसका रोटेशन होगा और रोटेशन की एक्सिस क्या है, सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी. नाउ यू सी वेरी केयरफुली कैसे ये होता है, इसमें लूप्स बनेंगे, धीरे धीरे ये वापस जाएगा और ये फिर ये वाला पार्ट वापस जाएगा. ठीक है. सो व्हेन इट गोज बैक इनटू द एम्ब्रियो, ये सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी के पीछे से चला जाएगा. ठीक है. और ये सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी के आगे आ जाता है. सो नाउ यू सी वेरी केयरफुली दिस वीडियो. कैन यू सी द रोटेशन. देखो रोटेशन, मैं हर एक बार पॉज कर करके आपको दिखाऊंगी. ओके, कैन यू सी द रोटेशन. थोड़ा सा ड्यूडिनम जिजनम बन गया और यहां पे थोड़ा आपका इंटेस्टाइन का, लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट बनना शुरू हुआ. ये ड्यूडिनम जिजनम के लूप से अब धीरे धीरे ये रोटेट होगा. द रोटेशन इज एंटी क्लॉकवाइज, मतलब जैसे आप सामने से देख रहे हो ना, तो एंटी क्लॉकवाइज. ठीक है ना. ये आगे वाली जो चीज है वो राइट साइड पे जाएगी और पोस्टीरियर बॉर्डर जो है वो लेफ्ट साइड पे. ठीक. सो इनिशियल रिटर्न ऑफ द हर्निएटेड इंटेस्टाइन इज 90 डिग्री. सी वेरी केयरफुली, देखो रोटेशन हो रहा है और एंटी क्लॉकवाइज. देखिए वापस मैंने रोका इसको. ठीक है. तो ड्यूडेनम और जुजनम के लूप्स जो है ना वो सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी के पीछे चले गए, ये लाल लाइन के पीछे चले गए और ये व्हाइट पोर्शन इसके आगे आ गया. ओके, अब इसमें व्हाइट पोर्शन में एक डायवर्टिकुला जैसा बनने लगा ना, डायलेटेशन. दिस इज सीकल, सीकल डायवर्टिकुला, यहां सीकम डेवलप होता है और ये सारा क्या है, जुजनम इलियम के लूप्स बन गए हैं. यू कैन सी द रोटेशन. एरो जो है वो रोटेशन दिखा रहा है. देखिए रोटेशन हो गया. कैन यू सी, थोड़ा रोटेशन हो गया. मैंने वापस रोका तो जुजनम इलियम के लूप्स जो है सुपीरियर मेसेंट्रिक के पीछे गए और ये सीकल बर्ड है, ये आपका सीकम है. अभी ट्रांसवर्स कोलन थोड़ा बोल सकते हो, असेंडिंग कोलन भी होगा क्योंकि ये सीकम जो है ये नीचे आएगा यहां से. ओके. सो जुजनम इलियम के लूप्स कहां जा रहे हैं, एब्डोमेन में पोस्टीरियरली और लेफ्ट साइड जा रहे हैं. मैं भी वैसे ही खड़ी हूं तो एब्डोमेन में पोस्टीरियरली और लेफ्ट साइड, और सीकम किस तरफ जा रहा है, राइट साइड जा रहा है. ठीक है ना. सो सीकम पोस्ट आर्टेरियल सेगमेंट आया है राइट साइड और आगे की तरफ, और प्री आर्टेरियल ये जो येलो वाला है ये आप देखो ये किस तरफ जा रहा है, ये पीछे की तरफ है और राइट साइड पे जा रहा है, लेफ्ट साइड पे जा रहा है, और ये वाला जो है राइट साइड पे. ये बिल्कुल जैसे मैं खड़ी हूं वैसा है, ये मेरा राइट साइड है. तो ये सीकम कहां है, राइट साइड में है. ठीक है. और जुजनम इलियम के लूप्स कहां है, लेफ्ट साइड में है. सो दे ऑक्यूपाई द पोस्टीरियर एंड लेफ्ट साइड ऑफ द एब्डोमेन एंड सीकम ऑक्यूपाइज द राइट साइड एंड एंटीरियर एस्पेक्ट ऑफ द एब्डोमेन. ठीक है. यहां पे सेक्शन में भी दिखाया हुआ है ये कहां गया. देखो लेफ्ट साइड है और ये राइट साइड में ऐसे खड़े हो गई. ठीक है ना. सो दिस इज राइट साइड एंड येलो वाला किधर है, लेफ्ट साइड. ठीक है. सो येलो मतलब प्री आर्टेरियल किस तरफ है, लेफ्ट साइड को ऑक्यूपाई करता है, और पोस्ट आर्टेरियल ऑक्यूपाई करता है बॉडी की राइट साइड को. और इनकी एक्सिस क्या है, एक्सिस ये सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी है. तो सुपीरियर मेसेंट्रिकेशन. Now you can see the descent of the cecum. ये जो cecum है ये अभी
डिसेंट होगा, देखो ये नीचे आएगा, जब ये नीचे आएगा ना तो आपका असेंडिंग कोलन बना. सो दिस इज सीकम, इससे वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, असेंडिंग कोलन, ट्रांसवर्स कोलन, डिसेंडिंग कोलन एंड रेक्टम. ठीक है, ये पूरा पार्ट हो गया आपका मिडगट का. अब फिक्सेशन ऑफ द इंटेस्टाइन है इसमें, यू कैन सी द फिक्सेशन, कुछ पार्ट फिक्स हो जाते हैं, असेंडिंग एंड डिसेंडिंग कोलन, ये रिट्रोपेरिटोनियल हो जाएंगे, फिक्स हो जाएंगे. दिस इज फिक्स, दिस इज फिक्स, यहाँ पे जाइगोसिस हो गया और ये सस्पेंडेड रहता है ट्रांसवर्स पीजो कोलन से. असेंडिंग और डिसेंडिंग फिक्स्ड बाय जाइगोसिस, और ट्रांसवर्स कोलन जो है वो आपका सस्पेंड करता है. ये सजाइटल सेक्शन में देख लो, लिवर है, पेनक्रियाज है, ड्यूडिनम है, ये सब रिट्रोपेरिटोनियल, टीसी झूल रहा है और सिग्मोइड कोलन, सिग्मोइड मेसो कोलन. दिस इज द ग्रेटर ओमेंटम, ग्रेटर ओमेंटम. ओके, सो दिस इज अ वेरी गुड डायग्राम बाय विच यू कैन अंडरस्टैंड. नाउ कम टू द योक सैक, योक आपका हाइंड गट, हाइंड गट. नाउ फॉर द हाइंड गट, हमने देख लिया मिड गट, देख लिया हमने, ठीक है ना, मिड गट, मिड गट का देख लिया. मिड गट के बाद ये हाइंड गट, ठीक है, दिस पार्ट ऑफ द हाइंड गट. सो यू कैन सी इन द हाइंड गट देयर इज फ्रॉम द वेंट्रल एस्पेक्ट इज द एलेंटॉइज. ओके, एलेंटॉइज पहले वाले डायग्राम में भी बताया था, एलेंटॉइज पहले वाले डायग्राम में भी आपको मैंने बताया था एलेंटॉइज. ठीक है, इन बिटवीन दीज टू अ सेप्टम डेवलप्स, नाम क्या होगा उसका, यूरोरेक्टल. व्हाई इट इज कॉल्ड यूरोरेक्टल, बिकॉज एलेंटॉइज इज गोइंग टू फॉर्म द यूरिनरी सिस्टम, एलेंटॉइज इज गोइंग टू फॉर्म द यूरिनरी सिस्टम एंड दिस हाइंड गट इज गोइंग टू फॉर्म द रेक्टम. सो दिस इज द यूरोरेक्टल सेप्टम, यूरोरेक्टल सेप्टम. ठीक है, एंड दिस इज द हाइंड गट. इस सेप्टम के कारण पहले यहां पे दिस कॉमन स्ट्रक्चर, कॉमन स्ट्रक्चर, दिस इज नोन एज क्लोएका, क्लोएका. सो क्लोएका इज कॉमन, बट बिकॉज ऑफ दिस यूरोरेक्टल सेप्टम इट इज डिवाइडेड इंटू टू पार्ट. आगे का पार्ट यूरोजेनाइटल, पीछे वाला जीआईटी, पीछे वाला जीआईटी. क्लोएकल मेम्ब्रेन यू कैन सी, ये लाइन पर से इसने यूरोजेनाइटल और जीआईटी को सेपरेट किया है. यू कैन सी दिस यूरोरेक्टल सेप्टम, यूरोरेक्टल सेप्टम यहां तक आगे आया और ये दोनों पार्ट अलग अलग हो गए. दिस टू पार्ट्स आर सेपरेटेड बिकॉज ऑफ दिस यूरोजेनाइटल सेप्टम. यूरोजेनाइटल अनदर पार्ट दैट इज नोन एज यूरोजेनाइटल साइनस, और पीछे वाला अलग दैट इज द जीआईटी, एंड दिस इज द क्लोएकल मेम्ब्रेन. ओके, और देखो यूरोजेनाइटल और जीआईटी के बीच में दिस इज द पेरिनियल बॉडी, ये मैंने आपको बहुत बार बताया है पेरिनियल बॉडी. सो पेरिनियल बॉडी इज बिटवीन, एडल्ट में अगर बात करते हैं तो आगे आती है पेरिनियल मेम्ब्रेन और पीछे आता है यूरोजेनाइटल ट्राइंगल. सो आगे आगे जो है दैट इज यूरोजेनाइटल ट्राइंगल एंड पीछे इज द एनल ट्राइंगल. सो पेरिनियल बॉडी इज बिटवीन यूरोजेनाइटल एंड जीआईटी, दोनों के बीच में है और क्लोएकल मेम्ब्रेन इनको कवर कर रही है. और जब ये क्लोएकल मेम्ब्रेन यहाँ रप्चर होगी, मैंने बताया था सिक्स वीक पे, तो आपका जीआईटी से फीकल मैटर यहाँ आएगा. ठीक है, अगर ये रप्चर नहीं होगा तो इम्परफोरेट एनस होगा. वी आस्क द मदर कि वेदर द बेबी हैज पास द फीकल मैटर और नॉट विद इन 24 to 48 hours of birth. Okay, 24 से 48 घंटे में फीकल मैटर पास हुआ कि नहीं, पास हुआ मतलब आगे ओरोफेरिंजियल मेम्ब्रेन तो बराबर थी और क्लोएकल मेम्ब्रेन भी बराबर है. पूरा जीआईटी का ल्यूमन जो है उसकी पेटेंसी चेक हो गई. वी कैन चेक द पेटेंसी ऑफ द जीआईटी इफ द बेबी इज पासिंग द फीकल मैटर. अगर यूरिन पास हुआ मतलब यूरोजेनाइटल वाला जो पूरा डक्ट सिस्टम है वो उसका बराबर है. इसी का सेक्शन किया हुआ है तो पीछे वाला आपका रेक्टम है और वेंट्रल साइड पे यूरोजेनाइटल, यूरोजेनाइटल. ओके,
Now we are just going to complete it. You can see anal membrane, rectum. So now this video is finished. In the next class, I will take the different anomalies and whatever is remaining. That is on Thursday. Thank you.